गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आई हूँ एक नई रेसिपी के साथ चिकन लेग फ्राई। तो इसे बनाने के लिए पहले तो आप चिकन को साइड साइड पे काट लीजिए। देन आई एम एडिंग ऑनियन, देन जिंजर गार्लिक पेस्ट, then need to add turmeric powder, then salt. After that you need to add any kind of masala, but I am using meat masala. And lastly add you can use chili powder, but I am using dry chili. फिर इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। देन वी विल मैरिनेट इट प्रॉपरली। थोड़ा सा टाइम लेके आप अच्छे से मैरिनेट करिए ताकि ये अच्छा लगे और खाने में भी इसका टेस्ट अच्छा से आए, इसका फ्लेवर अच्छा से आए। तो इसे अच्छा से मैरिनेट करके थोड़ा सा रख लीजिए, लाइक हाफ एन आवर। ये पकने के लिए थोड़ा टाइम लेने वाला है, तो इसी समय में हम लोग चटनी बना लेंगे इसके साथ खाने के लिए। पहले तो मैं चिली ग्राइंड कर रही हूँ। ये चिली मैंने ऑयल के साथ ड्राई फ्राई किया है। देन आई एम ग्राइंडिंग इट, क्योंकि इसका स्मेल बहुत अच्छा आता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगेगा आपको खाने के लिए भी, अगर आप कभी दिन ट्राई करोगे तो। आप ट्राई करिए कि जितना हो सके इसे अच्छे से ग्राइंड करें। देन आप इस पर अगर अच्छा से नहीं हो पा रहा तो आप इस पर सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं। देन आई एम एडिंग लोकल अनियन, देन गार्लिक, जिंजर एंड देन सम कोरिएंडर लीव्स। देन अगेन इसे आप अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। तो ये चटनी रेडी हो चुका है और इस पर हम लोग लेमन जूस ऐड कर रहे हैं। हमारा चटनी भी रेडी हो चुका है परफेक्टली, एंड देन चिकन भी ऑलरेडी पक चुका है। आई नो गाइस, आप लोग ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है, बट मोस्ट ऑफ देम आर बेल आइकन को हिट नहीं किया है, जिसकी वजह से आप लोग को नोटिफिकेशन नहीं मिल पा रहा है। तो जल्दी से जल्दी जाइए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ। अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल, एंड प्लीज़ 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 डू नॉट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन व्हाइल यू सब्सक्राइबिंग माय चैनल। एंड स्टे सेफ एट होम, क्योंकि कोरोना बहुत बढ़ रहा है और मैं नहीं चाहती हूँ कि आप लोग कुछ भी आप लोग को इफेक्ट हो, और आप लोग अच्छे से रहे और सेफली रहें। सो स्टे होम, स्टे सेफ फॉर नाउ। बाय बाय, टेक केयर।